अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं सबा भट्टी और आप देख रहे हैं MAT20 न्यूज HD। आइए नजर डालते हैं आज की अहम खबर पर। पिंडी बटियां से खबर शामिल करते हैं। तहसील रिपोर्टर की रिपोर्ट के मुताबिक पिंडी बटियां तहसील और गिरदानवा में सैलाबी रेलों की वजह से दरिया चिनाब में ऊंचे दर्जे के सैलाब की वजह से दर्जनों देहात ज़ेरे आब आ गए हैं, जिस वजह से लाखों रुपए मालियत की खड़ी फसलों को नुकसान हुआ। लोगों के घरों को काफ़ी नुकसान हुआ, जबकि ज़िंदगी मफलूज होकर रह गई है। गुज़िश्ता रोज़ से दरिया चिनाब में अब्बा दस्तूर पानी की सतह कम हो रही है, लेकिन लोगों के नुकसानात का मदावा करना रियासत का फरीज़ा है। असिस्टेंट कमिश्नर पिंडी बटियां जवार हुसैन मलिक, मियाँ ओन इंतसार भट्टी, मेंबर सूबाई असम्बली के दिन रात मेहनत और ज़ाती दिलचस्पी से लोगों की खिदमत का सिलसिला जारी है। इस मुसीबत की घड़ी में मुखय्यर हज़रात भी लोगों की खिदमत में शाना बशाना खड़े हैं। ताहम अब पानी की सतह कम हो रही है। ज़रूरत इस अमर की है कि मौजूदा हुकूमत सैलाब ज़दगान के लिए फौरी रिलीफ का ऐलान करे।